जय श्री राम, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। जय मेरे गुरु जी के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आज बुधवार है, गणेश जी का दिन है। बहुत ही अच्छा दिन है। सब देवों में श्रेष्ठ देव हैं गणेश जी महाराज। कहीं भी कोई पूजा हो, सबसे पहले गणेश पूजन होता है। गणेश जी की पदवी बहुत ऊपर दी हुई है। सब देवताओं में सबसे ऊपर, सबसे पहले गणेश जी का नाम लिया जाता है, तभी कोई शुभ कार्य शुरू किया जाता है। तो आज मैं अपने गुरु महाराज से और श्री गणेश जी महाराज से, श्री बालाजी महाराज से आपके लिए प्रार्थना करूंगा कि आज आपका दिन बहुत ही अच्छा बीते, बहुत खुशी से बीते। आपके घर में सुख शांति रहे, आपके घर में लक्ष्मी बनी रहे, आपके घर में प्यार बना रहे और आपकी गृहस्थी अच्छी चले। सब में प्यार की भावना हो, अच्छे काम करें सब, और सबकी मनोइच्छाएं पूर्ण हो और सबका स्वास्थ्य अच्छा रहे। और 2025 आपके लिए बहुत ही खुशी से बीतती चली जाए, आपके लिए भी और पूरे देश के लिए 2025 बहुत ही अच्छी रहे। हमारे देश में कोई अनहानि ना हो, हमारे देश में कोई बीमारी ना, सब देशों से ऊपर हमारे देश भारतवर्ष का नाम हो। और सनातन धर्म की जय जयकार होती रहे। सनातन धर्म हमेशा सबसे ऊपर रहे हमारे देश में, और हिंदू राष्ट्र जरूर बनना चाहिए। हमारा देश हिंदू देश है, इसका नाम हिंदू राष्ट्र जरूर रखना चाहिए। तो मेरी ऐसी इच्छा है, सबके लिए दुआ है और सबके लिए आशीर्वाद है। आज के लिए मैंने आपको बताया कि आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी टॉनिक लेकर के आया हूँ। एक तरह से जो लोग खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं, रात को खांसते खांसते बैठे हो जाते हैं, नींद नहीं आती, खांसते खांसते उल्टियाँ कर देते हैं, यहाँ तक कि पेशाब निकल जाता है, इतनी खांसी है, या फेफड़ों में मलगम जम गया है, मलगम का रेशा जम गया है, उसके लिए सबसे बढ़िया दवा बताऊंगा मैं। ध्यान से सुनना आपको, और उसको मेरे वीडियो को पूरा लाइक और शेयर करना है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, ज़्यादा लाइक करेंगे, हर ग्रुप पर, हर फेसबुक पर भेजेंगे, तो इसका लाभ हर आदमी उठा सकता है। मैं आपको ऐसी चमत्कारी चीज़ बताऊंगा, बहुत कम पैसे में आपका काम हो जाएगा और आपकी खांसी मलगम सब साफ हो जाएगा। चाहे बुढ़ा हो, चाहे जवान हो, चाहे बच्चा हो, सबके लिए मैं ऐसी दवाई बताऊंगा कि आप देखते रह जाओ। अब कहोगे गुरु जी क्या दवाई ऐसी, तो ध्यान से सुने मेरी बात को। 50 ग्राम काली मिर्च ले लें, उनको साफ कर लें, सुखा लें और उनका पाउडर बना लें कूट करके। चाहे मिक्सी में, चाहे इमाम दस्ते में कूट करके पाउडर बना लीजिए। पाउडर होना चाहिए, उसके मैदे की तरफ हो जाना चाहिए, ऐसा पाउडर होना चाहिए। और छान करके साफ करके पाउडर को एक तरफ रख लो। और 1 पाव देसी शहद लाना आपको। छोटी मधुमक्खी का शहद मिले तो समझ लो साने में सुहागा है, अमृत बन जाएगा। और छोटी मक्खी का ना मिले तो बड़ी कहीं चाहिए, लेकिन मिलावट वाला नहीं होना चाहिए, प्योर शहद होना चाहिए। अगर मिलावट हुई तो काम नहीं करेगा, प्योर शहद होना चाहिए। 1 पाव शहद ला करके और किसी शीशी में डाल करके, और जो 50 ग्राम पाउडर है काली मिर्च का, उसमें डाल करके और घोट लो उसको। खूब घोलते रहो, मिक्स हो जाना चाहिए। वो मिक्स होकर समझ लो ऐसा बन जाए कोई दवाई बन गई, मिक्स हो जाए। तो मैं आपको बताऊंगा कि सुबह कोई 1 गिलास गर्म गुनगुना पानी करके
खाली पेट 1 चम्मच उसमें से निकाल करके उसमें अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए निवाए पानी में, और उसको आराम आराम से घूंट भर के पीजिए। ये नहीं एकदम पी जाओ, नहीं, आराम आराम से घूंट भर के पीजिए और पूरा चम्मच से घुमा लीजिए। अगर बच्चा है तो उसके लिए आधी चम्मच। और रात को कोई दिक्कत हो गई है तो रात को भी ले सकते हो आप, पर दिन में 1 बार ही लेना है। आप 3 महीने अगर लगातार आपने ले लिया ऐसे ही, तो जिंदगी में आपको खांसी, मलगम, फेफड़ों की कोई बीमारी नहीं होगी, जुखाम, कोई फेफड़ों की बीमारी नहीं होगी, आपको एलर्जी वगैरह कुछ नहीं होगा अगर आपने 3 महीने लगातार ले लिया। ऐसी रामबाण दवा है कि कम पैसे में और कोई साइड इफेक्ट नहीं करेगी, आपको फायदा ही देगी। आज कहोगे साहब गुरुजी बहुत अच्छी चीज़ बताई, हम बहुत परेशान से, रात को नींद नहीं आती थी और बच्चा परेशान हो जाता था, उल्टियाँ कर देता था। तो बहुत ही बढ़िया दवाई है, लेकिन हिसाब से लोगे तब। आप सोचो एकदम सारी दवा ले लें और एकदम ठीक हो जाए, नहीं, वैसे नहीं होगी। मैंने बताया 15 साल से ऊपर को 1 चम्मच, उससे नीचे वाले को आधी चम्मच लेना है 1 बार सुबह को गर्म पानी में फेंट करके। जिस किसी को इससे फायदा मिले मुझे जरूर इसका मैसेज भेजें कि गुरुजी आपके बताए उससे बड़ा फायदा मिला है। आज के लिए इतना ही बहुत। कल आपकी सेवा में फिर हाजिर रहूँगा। तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। आपका श्री राम सिंह भाटी गुरुजी, गेटर नोएडा, दादरी जिला, गौतम बुद्ध नगर, उत्तर प्रदेश। आप सबको मेरी जय श्री राम। श्री राम, जय जय राम।